हाय फ्रेंड्स गुड इवनिंग। आज हूँ सोमवार संध्या। आज संध्या समय अनेक गुरुत्वपूर्ण खबर गुड़िक आसी। राज्य में आज अनेक कटकणा लगी। सेहीपरि आज सुना चांदी दर हो कि पाणीपाग खबर हो, देश विदेश अनेक खबर गुड़िक रही। तेणु आपण भिडियो संपूर्ण देखिले आज संध्यार सबु खबर गुड़िक जानीपारे। डेली डेली यही नुआ नुआ अपडेट पाइबापी आम चैनल को सब्सक्राइब करनी। पाखे बेल आइकन प्रेस कर दिंतु, जहाँफल आमर जब भी नुआ नुआ भिडियो आसो आप सर्वप्रथमे देखिपारे। नंबर 1 गंजाम जिले में सरकारी ऑफिस मना। राज्य में कोरोना महामारी द्रुत गति में वृद्धि पाउछे। एहारी मध्य गंजाम जिला प्रशासन पक्षर कटकणा पर कटकणा जारी कराଯାउछे। एबे पुणी आउ एक कटकणा जारी कराଯାଇछे। अति जरूरी काम नथिले जिलार कौनसी सरकारी ऑफिस को न आसिबा पई साधारण लोक मानकु अनुरोध करिछि जिला प्रशासन। अति आवश्यक थिले सरकारी कार्यालय पई मोबाइल नंबर जारी कराଯାଇछे। एही मोबाइल नंबरटी हेउछे 9437568300। यही नंबर में जोगाजोग करने जिला प्रशासन अनुरोध करिछि। यह सहित सरकारी कार्यालय को गला बेले कोविड नियम मानिबा कहुଯାଇଛି। नंबर 2 आंध्र ओडिशा सीमा सील। सारा देश में कोरोना संक्रमण भयानक स्थिति उपजी। यार मध्य ओडिशा रे प्रभाव कम पड़ना। ओडिशा रे बिगुड़ुथिबा परिस्थिति को नजर रखी राज्य सरकार पक्षर प्रथमे छत्तीसगढ़ सीमा को सील करा जायथिला। आउ एबे आंध्र ओडिशा सीमा को सील करिछि प्रशासन। आंध्र पटरु ओडिशा को आसुथिबा समस्त लोक मानकर आरटीपीसीआर टेस्ट रिपोर्ट बाध्यतामूलक करिसेंती सरकार। एही क्रम रे गजपति जिलार समस्त प्रवेश पथ को सील करा जाई तीक्ष्ण नजर रखिछि प्रशासन। नंबर 3 सुप्रीमकोर्ट रे कोरोना भर्चुआल माध्यम रे एणिके शुणाणी करिवे विचारपति। देशर राजधानी रे हो बढ़ी चली कोरोना संक्रमण। सुप्रीमकोर्ट रे बहु कर्मचारी एबे संक्रमित होइचंती। यहा परे विचारपति माने घरु भर्चुआल माध्यम रे शुणाणी करिवे। घरु वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग माध्यम रे शुणाणी करिया पई निष्पत्ति होइछि। सुप्रीमकोर्ट परिसर सहित विभिन्न कोर्ट रूम को सैनिटाइज करा जाउछि। सुप्रीमकोर्ट रे पाखापाखि 50% कर्मचारी कोरोना रे संक्रमित होइथिबा जणा पड़िছে। तेबे कोरोनार प्रथम लहरी बेले सुप्रीमकोर्ट को 6 जण विचारपति मध्य संक्रमित होइतिले। एबे अधिकांश कर्मचारी पॉजिटिव बाहरी थिबारु प्रतिषेधकमूलक पदक्षेप ग्रहण करिছে सुप्रीमकोर्ट। नंबर 5 आज राज्य बाहर आसिले आरटीपीसीआर नेगेटिव रिपोर्ट बाध्यतामूलक। राज्य में कोरोना आक्रांतों संख्या बढ़ुचे। कोरोना संक्रमण राज्य में एवं द्रुत गति में वृद्धि पाउछि। तेबे आज राज्य बाहर ओडिशा को फेरिले कोविड आरटीपीसीआर नेगेटिव रिपोर्ट बाध्यतामूलक कराଯାଇଛି। यात्रार 72 घंटा पूर्व नेगेटिव रिपोर्ट किंबा 2टी डोज्र टीका नहीं सर्टिफिकेट आनिले ओडिशा को प्रवेश पाई अनुमति मिलिबो, नचेत 7 दिन क्वारंटाइन रहिया पड़िबो। नंबर 6 ऑपरेशन हाइदर को धरिबा पई स्वतंत्र रणनीति प्रस्तुत होइछि। मेडिकल सीसीटीवी फुटेज जांच करा जाउछि। या सहित जोरदार चढ़ाऊ आरंभ करा जाइछि। परिवार लोक और नर्स को खूब शीघ्र पचरा उचरा करा जिवो बोली जणा पड़िछि। हाइदर मंचेश्वर अंचल रे थिबा आशंका प्रकाश पाइथिबा परे किछि अपार्टमेंट एवं होटेल उपरे चढ़ाऊ करा जाइछि। फेरार गैंगस्टर हाइदर को धरिबा पई तनाघना आरंभ करिछि कमिशनरेट पुलिस। एथिपाई 6टी टीम गठन करा जाइछि। स्वतंत्र अधिकारी और साधा पोशाकधारी पुलिस माने एथिरे शामिल होइचंती। भुवनेश्वर विभिन्न स्थान में चढ़ाऊ को जोरदार करा जाइछि। यह सहित भुवनेश्वर समस्त प्रवेश एवं प्रस्थान पथ को सील करा जाइछि। राज्यर सीमा एवं रेलपथ उपर नजर रखा जाइछि। नंबर 7 देशर परवर्ती मुख्य निर्वाचन कमिशनर हेबे सुशील चंद्रा। केंद्र निर्वाचन अधिकारी सुशील चंद्रा देशर परवर्ती मुख्य निर्वाचन कमिशनर हेबापई जाउचंती। ए नहीं रविवार दिन जना पड़िछि। रविवार दिन केंद्र सरकार पक्षर ए नहीं सूचना दिया जाइछि। तेबे आग को सुशील नियुक्ति हेबा नहीं सरकारी विज्ञप्ति मध्य जारी करा जिवो बोली जना पड़िछि। सुनील अरोरा एप्रिल 12 तारिख रे पदरु अवसर ग्रहण करिवे। गोटे दिन पर सुशील चंद्रा एप्रिल 13 रे दायित्व ग्रहण करिवे। लोकसभा निर्वाचन पूर्व फेब्रुआरी 14, 2019 रे सुशील चंद्रा को निर्वाचन कमिशनर भाव में नियुक्ति मिलिथिला। नंबर 8 राज्य में कालबैशाखी सहित घड़घड़ी और वर्षा संभावना। जिलापाल मानक सतर्क सूचना जारी। राज्य में एवं कालबैशाखी जनित वर्षा जारी रही। आसंता 15 तारिख पर्यंत पागरे विशेष परिवर्तन हेब नहीं। राज्य में ताती कमिब और पाग थंडा रहिब।
दक्षिण अभ्यंतरण ओडिशा ठारू कोरापुट जिला पर्यंत 80 मिमी वर्षा रेकर्ड कराଯାଇଛି। सेहिपरि कलाहांडी लांजीगढ़ में 30 मिमी एवं कंधमाल में 20 मिमी वर्षा रेकर्ड कराଯାଇଛି। तेबे आगामी 4 दिन पर्यंत राज्यर विभिन्न जिले में बिजुली घड़घड़ी सहित कालबैशाखी वर्षा हेब बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर कुहाଯାଇଛି। एने एसआरसी पक्षर समस्त जिलापाल मानक चिठी लिखि सतर्क रहिबाकू एवं जनसाधारण मानक सचेतन करने पर परामर्श दि जाइए। नंबर 9 2021 बोर्ड परीक्षा बातिल सपक्ष में सोनू सूद। अभिनेता सोनू सूद निकट में छात्र छात्री मानकर समर्थन में बाहरी एक वीडियो शेयर कर 2021 ऑफलाइन बोर्ड परीक्षा को बातिल करने से दाबी करते। से अनेक उदाहरण देते। कोरोना भाइरस वृद्धि मामला वृद्धि पाउथिबारु एहाको दृष्टि रखी सोनू सूद कहते कि ऑफलाइन रे बोर्ड परीक्षा को बातिल करने से दाबी करते। परीक्षा पई एक भिन्न पद्धति अनुसरण करा उचित बोली से कहते। गत रविवार दिन इंस्टाग्राम रे प्रकाशित एक वीडियो रे सोनू सूद यह कहते। नंबर 10 छात्री को दुष्कर्म उद्यम कले गणित शिक्षक। पुणी छात्री को दुष्कर्म उद्यम। नाबालिका छात्री को क्लास ना रे होटेल को डाकी दुष्कर्म उद्यम कले शिक्षक। शिक्षक दुष्कर्म उद्यम अभियोग गिरफ करिछि पुलिस। कटक मधुपाटना थाना अंचल एभली एक अभावनीय घटना देखा मिली सूचना अनुसार जड़े घरोई स्कूल गणित शिक्षक नाबालिका छात्री को VST एग्जाम ना रे होटेल को डाकी पर दुष्कर्म उद्यम कर अभियोग होता गणित शिक्षक ना रे मधुपाटना थाना रे एतला दिया जाइए। नाबालिका परिवार पक्षर एतला दिया जाइए एवं गणित शिक्षक को गिरफ करिछि पुलिस। गिरफ शिक्षक जनक हेले विजय नायक। नंबर 11 देश में आज 1741 नूतन आक्रांत चिन्हट। देश में एवं कोरोना आक्रांत संख्या बढ़िबार लगी। गत 24 घंटा मध्य देश में 1741 जन नूतन आक्रांत चिन्हट होती। यही आक्रांत मानक मध्यरु संगरोध केन्द्र 1015 जन एवं स्थानीय अंचल 726 जन आक्रांत चिन्हट होती। यही आक्रांत को मिसाई मोट आक्रांत संख्या 3,51,302 पहुँचला। तेबे आज सुंदरगढ़ जिलार सर्वाधिक 268 जन आक्रांत चिन्हट होती। यह तलक खोर्धा जिले में 204 जन आक्रांत चिन्हट होती। यह तलक बालेश्वर 158, संबलपुर 121, कलाहांडी 114, नवरंगपुर 80 आक्रांत चिन्हट होती। नंबर 12 देश में रेकर्ड करुच्ची कोरोना। देश में कोरोना मीटर एवं उपरमुहा रही। आज दिनक रेकर्ड सृष्टि करिछि कोरोना। गत 24 घंटा मध्य पूरा देश 1,68,912 जन संक्रमित चिन्हट होती। यह गोटे दिन में सर्वाधिक रेकर्ड। सेहीपरि आज गोटे दिन में 904 जन आक्रांत मृत्युवरण करते। एवं देश में मोट आक्रांत संख्या वृद्धि पाई 1,35,27,717 पहुँचला। सेहीपरि देश में एवं मोट मृत्यु संख्या 1,70,169 पहुँचला। एवं देश में एवं सक्रिय मामला रही 12,01,009 जन सक्रिय मामला रही। एवं सुस्थ हो सारे एवं सुधा 1,21,56,529। नंबर 13 संपूर्ण लाल नुहे मंगल ग्रह। मंगल ग्रह को संपूर्ण लाल ग्रह कहुए किंतु रविवार दिन नासा पक्षर एभली किसी फोटो शेयर करा जाइछि जहाँ समस्त को चकित कर देइछे। अमेरिकीय महाकाश संस्था नासा पक्षर मंगलवार दिन नील रंगर फोटो शेयर करा जाइछि। बरफ पड़िथिबा एही नील रंग देखिया मिलुछि। तेबे एही बरफ उपरे हलदिया रंगर धूली पड़िथिबा देखिबा मिलुछि। मंगल कक्षरे ऑर्बिटर ओडिसी महाकाश रे 20 वर्ष पूर्ण करिथिबारु एही फोटो जारी करिछि नासा। यहाको मंगल ओडिसी ऑर्बिटर नेइछि। तेबे एही फोटोर गोटे कथा स्पष्ट, मंगल ग्रह संपूर्ण लाल ग्रह नुहे। नंबर 14 10,000 टंका सस्ता हेलाणी सुना। कमिछि सुना एवं रूपा दर आज मध्य। MXC रे सुना दाम 0.03% ह्रास पाइछे। सेहीपरि रूपा आज 0.15% ह्रास पाइछे। सुना 0.03% ह्रास पाई 10 ग्राम को आज 46,580 टंकार रही। सेहीपरि रूपा दाम केजी पिछा 66,884 टंका रही। तेबे सुना दाम देखा गले गत वर्ष अगस्ट मासरे सुना दाम सर्वाधिक 56,200 टंका रही। आउ एबे 44,000 स्तर में पहुँची। तेबे देखा गले सुना दाम एबे 10,000 टंका सस्तार मिलुछि।